एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में टिंकू बिल्ली रहती थी। टिंकू बड़ी नखरी और गुस्सैल थी। उसे बस दो ही काम पसंद थे, दूध पीना और छत पर बैठकर सबको डांटना। गांव के घरों में जब भी कोई खाना बनाता, टिंकू चुपके से रसोई में घुस आती। एक दिन गांव की दादी ने गरम गरम तवा चढ़ाया और रोटी बेलने लगी। टिंकू बिल्ली ने सोचा, आज तो गरम रोटी मिल ही जाएगी। वो धीरे धीरे रसोई में घुसकर तवे पर चढ़ गई, पर जैसे ही उसने तवे को चाहा, सस गरम। टिंकू बिल्ली उछलकर 3 फुट ऊपर गई और भागती हुई बगीचे में जा छुपी। दादी हंसने लगी।